Grande. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. In today's lecture, we are going to study. We have started here diethylmalonate. We have seen some of these preparations starting from diethylmalonate. In today's lecture, we will study synthesis of succinic acid, adipic acid, protonic acid, and amino acids. Like glycine, etc. Along with this, barbituric acid also from diethylmalonate. Okay. So this is the structure of 4-methylbutyric acid. We have discussed in few before few periods. I have discussed the preparation of this 4-methylbutyric acid. This is the enolic form of acetoacetic ester. Enolic form of acetoacetic ester. It is condensed with urea. This is the urea. CONH2NH2. Very simple formula. CO here, NH2 above and NH2 below. We have written for the sake of convenience in this fashion. Okay. So urea, it is condensed with enol form of acetoacetic ester in presence of phosphoryl chloride (POCl). There is elimination of ethanol. Water molecule, and there is formation of this 4-methylbutyric acid. This 4-methylbutyric acid has got some of the medicinal uses. In the next slide, we are going to discuss what are its uses. So, enol format is of acetoacetic ester. It reacts with urea, or it is condensed with urea in presence of phosphoryl chloride. First to you for methylbutyric acid. These are the uses of 4-methylbutyric acid. It is used as anti-ulcer agent. Anti-ulcer agent. Ulcer means inside intestine, there is formation of intestine to for chale vagara par jate hai. छाले वगैरह प्रिवेंट करने के लिए एंटी अल्सर लीजिए. रेडिएशन प्रोटेक्टिव एजेंट्स, रेडिएशन से प्रोटेक्ट करने के लिए ड्रग्स विच आर यूज टू प्रोटेक्ट अगेंस्ट आयनाइजिंग रेडिएशन. रेडिएशन की वजह से आयनाइजेशन होता है, इसके लिए प्रिवेंट करने के लिए जो हम एजेंट्स यूज करते हैं उसको हम रेडिएशन प्रोटेक्टिव एजेंट्स बोलते हैं. दे आर यूजली ऑफ इंटरेस्ट फॉर यूज ऑफ इन रेडिएशन थेरेपी. रेडिएशन थेरेपी वगैरह में ज़्यादा इनका इस्तेमाल होता है.
but have been considered for others. Have been considered for other example, military वगैरह uses के अंदर में भी, military purposes वगैरह में भी इसका use होता है. Along with this, this adjuvants and immunologic agents के तौर पर भी इसका इस्तेमाल होता है. Adjuvants and immunological reagents or agents, these are the agents which are used to increase the immunity. Immunity power बढ़ाने के लिए जो agents का इस्तेमाल होता है वो adjuvants, immunological agents कहते हैं. ठीक है, सिलेबस का पार्ट नहीं है लेकिन व्हाट आर द यूजेस ऑफ फॉर्मेशन यूरेसिल आई हैव शोन. ओके, हाउ synthesis of succinic acid. This is the formula of succinic acid starting from diethylmalonate. ये हमारा structure है diethylmalonate का. Sorry. एडिपिक एसिड की तरफ चलते हैं. ये स्ट्रक्चर है एडिपिक एसिड का, CH2CH, CH2COH, CH2COH, CH2CH2COH. और प्रिपरेशन ऑफ एडिपिक एसिड क्या करना है आपको, एडिपिक एसिड तैयार करना है. इसके लिए क्या करना पड़ेगा, दिस इन्वॉल्व रिएक्शन ऑफ सोडियम डाइएथिल मैलोनेट. This is diethyl sodium malonate. How it is prepared? By reacting diethyl malonate with sodium ethoxide. ठीक है, diethyl malonate को हम react कर रहे हैं काय के साथ में, sodium के साथ में, sodium ethoxide के साथ में. तो आपको ये diethyl malonate मिल जाएगा. ठीक है, two molecules you have to take, two molecules of diethyl malonate. They are treated with alkylene diiodide. यह इथिलीन डाइऑक्साइड एडिपिक एसिड के लिए इथिलीन है, ये इथिलीन डाइऑक्साइड. ठीक है, व्हाट विल हैपन, दे विल बी कनेक्टेड फ्रॉम द सेंटर इन दिस वे CH, इन दिस वे दिस विल बी Na2I, Na1 मॉलिक्यूल, Na1 मॉलिक्यूल माइनस 2 Na. अब क्या बचा, रिमेनिंग इज दिस CH2CH, CH2CH. ओके, दिस इज डाइस्टर मॉलिक्यूल. This is then hydrolyzed. Hydrolyzed करने के बाद क्या हो जाएगा, COH आ जाएगा, CH मॉलिक्यूल. ठीक है, ऑन हीटिंग इट विल अंडरगो डिकार्बोक्सिलेशन. डिकार्बोक्सिलेशन होकर यहाँ पर एडिपिक एसिड तैयार हो जाएगा. ठीक है, ये CH2CH COOH. ठीक है, तो इसमें का एक CO2 बाहर निकल जाएगा, माइनस CO2 यहाँ से. ठीक है, एक CO2 बाहर निकल गए. अब क्या बचा, ये एच. अब बचा है एच, तो ये इधर आ जाएगा और एक CO बचा है, तो CO यहाँ पर आ जाएगा. ठीक है, सिमिलर फैशन यहाँ पर. ठीक है, CO ये किस तरह से आ रहा है, जब हम इसको हीट कर रही है डाइकार्बोक्सिलिक एसिड को, जब हम हीट करने जा रहे हैं, देखिए एक कार्बन आइटम को जब दो कार्बोक्सिलिक एसिड होते हैं तो देर अनस्टेट कंपाउंड टू बी अनस्टेबल. वो कंपाउंड अनस्टेबल होता है, वो दैट अंडरगोस डिकार्बोक्सिलेशन इजीली. ठीक है, तो इसलिए यहाँ पर डिकार्बोक्सिलेशन होगा, यहाँ पर एक कार्बन को दो कार्बोक्सिलिक ग्रुप अटैच हो रहा है. ठीक, इसलिए डिकार्बोक्सिलेशन होकर क्या हो रहा है, यहाँ पर ये CO2 माइनस, एक CO2 हो गया. अब ये H बचा, H कहाँ जाएगा, वो यहाँ पर CH2 हो गया. अब एक CO2 बचा हुआ है, वो यहाँ पर आपको दिख रहा है CH. ठीक है, सिमिलरली इन द सिमिलर फैशन यू विल गेट COH हियर. ठीक है, इन दिस वे फॉर प्रिपरेशन ऑफ एडिपिक एसिड व्हाट यू हैव टू डू, फॉर द प्रिपरेशन ऑफ एडिपिक एसिड सोडियम डाइएथिल मैलोनेट, टू मॉलिक्यूल्स ऑफ सोडियम डाइएथिल मैलोनेट, they are reacted with alkylene diiodide and here ethylene diiodide followed by hydrolysis and decarboxylation. Hydrolysis karna hai, pehle step mein, dusre step mein decarboxylation karna hai.
तो क्या फॉर्म होगा, एडिपिक एसिड, ठीक है, इन दिस वे एडिपिक एसिड विल बी फॉर्म्ड, ठीक है, दे विल बी, दिस विल बी अटैच फ्रॉम द सेंटर, सेंटर से अटैच होगा CH2CH2CHOH COH ट्वाइस CH CO ट्वाइस, ठीक है, इसका हाइड्रोलिसिस कर रहे, हाइड्रोलिसिस करने के बाद ये इथिल ग्रुप निकल करके उसकी जगह H अटैच हो जाएगा। थोड़ा सा मुश्किल आपको लगता है कि इफ यू कॉन्सेंट्रेट ऑन स्ट्रक्चर, रिएक्शन के अंदर में क्या होने जा रहा है अगर आप अच्छी तरह से देखेंगे तो यू विल डेफिनेटली गेट इजी, आपको इजी मालूम होगा, ऐसे देखेंगे तो आपको हार्ड लगेगा, लेकिन समझना चाहिए आपको भाई क्या हो रहा है, ये याद रखना, जैसे ये रिएक्शन में क्या हो रहा है, ये एन ए आई, एन ए आई यहाँ से निकल रहा है, टू एन ए आई, ये अटैच होने जा रहा है, ठीक है। अगर आगे का रिएजेंट कौन सा अपना एच टू ओ है, हाइड्रोलिसिस कर रहे हैं, हाइड्रोलिसिस में क्या होता है, ये ईस्टर है, ईस्टर का क्या बनता है, कार्बोक्सिलिक एसिड बन जाता है, ठीक है, यहाँ पर कार्बोक्सिलिक एसिड बन गया, ठीक। अब बाद में क्या कर रहे हैं, हम इसको हीट कर रहे हैं, हीट करने के बाद क्या होता है, डिकार्बोक्सिलेशन होता है, डिकार्बोक्सिलेशन के अंदर में जैसा इससे पहले हमने स्टडी किया है, एक CO2 इसमें से निकल जा रहा है, ठीक है, इन दिस वे दिस इज द प्रिपरेशन ऑफ एडिपिक एसिड। नाउ सिंथेसिस ऑफ अल्फा बीटा अनसैचुरेटेड एसिड, अल्फा बीटा अनसैचुरेटेड एसिड, इससे पहले हमने देखा है प्रोटोनिक एसिड का देखा है, ठीक है, हाउ प्रोटोनिक एसिड इट इज प्रिपेयर्ड, सिमिलर रिएक्शन है, पहले इसके अंदर में हमने अल्फा बीटा अनसैचुरेटेड एसिड यहाँ पर एसिटोएसिटिक एस्टर लिया था पहले रिएक्शन के अंदर में, अब यहाँ पर डाइएथिल मेलोनेट ले रहे, क्या हो रहा है इसमें, दिस इन्वॉल्व्स बेस कैटलाइज रिएक्शन ऑफ डाइएथिल मेलोनेट विद कार्बोनिल कंपाउंड फॉलोड बाय हाइड्रोलिसिस एंड डीकार्बोक्सिलेशन, ये अपना डाइएथिल मेलोनेट है, डाइएथिल मेलोनेट इट इज रिएक्टेड विद एसिटाल्डिहाइड, ठीक है, इन प्रेजेंस ऑफ वीक बेस, वीक बेस 3D, इससे पहले हमने क्या डाइएथिल अमाइन वगैरह लिया था, ट्राइएथिल अमाइन वगैरह, डाइएथिल अमाइन लिया था, ठीक है, वीक बेस के प्रेजेंस में हम रिएक्शन करते हैं, तो सर टाइप ऑफ कंडेंसेशन इट इज कॉल्ड एज नोमेंजियल कंडेंसेशन, इस टाइप के कंडेंसेशन को नोमेंजियल कंडेंसेशन कहते हैं, एक्टिव मिथिलीन कंपाउंड और एल्डिहाइड या कीटोन्स के बीच के अंदर में वीक बेस के प्रेजेंस के अंदर में जो कंडेंसेशन होता है, इट इज कॉल्ड एज नोमेंजियल कंडेंसेशन। एंड सेकंड ईयर यू हैव ऑलरेडी स्टडीड दिस, ठीक, क्या हो रहा है यहाँ पर, कंडेंसेशन में जैसा कि हम बता चुके वाटर मॉलिक्यूल का रिंग होता है और एक स्मॉल मॉलिक्यूल्स है, स्मॉल मॉलिक्यूल ज्वाइन होकर बड़ा मॉलिक्यूल तैयार होगा, बिग मॉलिक्यूल इज फॉर्म, डाइएस्टर तैयार होगा, डाइएस्टर का फिर आप वही उसी टाइप के स्टेप्स है, हाइड्रोलिसिस कर रहे हैं, हाइड्रोलिसिस करने के बाद क्या हो रहा है, एच यहाँ से ब्रेक हो रहा है, C2H5 यहाँ से ब्रेक हो रहा है, इस तरह से डाइकार्बोक्सिलिक एसिड तैयार हो, फिर डाइकार्बोक्सिलिक एसिड को जब आप हीट कर रहे हो, हीट करने के बाद CO2 यहाँ से निकल गए, एच यहाँ पर अटैच हो गया CH क्लोरोनिक एसिड, दिस इज फंक्शनल ग्रुप CH कार्बोक्सिलिक ग्रुप एंड कार्बन आइटम अटैच टू द फंक्शनल ग्रुप इट इज लेबल्ड एज अल्फा कार्बन आइटम, ओके, एंड नेक्स्ट टू दैट इज बीटा, सो दिस इज अल्फा कार्बन आइटम, दिस इज बीटा कार्बन, अल्फा बीटा अनसैचुरेटेड एसिड, इट इज कार्बोक्सिलिक एसिड, ओके, देयरफॉर एसिड, देन अनसैचुरेशन इज प्रेजेंट इन बिटवीन अल्फा एंड बीटा कार्बन आइटम, देयरफॉर अल्फा बीटा अनसैचुरेटेड एसिड, ओके, इन दिस वे प्रोटोनिक एसिड इट इज प्रिपेयर्ड बाय कंडेंसेशन ऑफ एसिटाल्डिहाइड विद डाइएथिल मेलोनेट इन प्रेजेंस ऑफ वीक बेस लाइक पिरिडीन followed by hydrolysis and decarboxylation, ठीक है, इसी तरह से अगर आप if you replace this acetaldehyde by means of benzaldehyde, ठीक है, इसकी जगह पर आप CH3H निकाल कर C6H5 लगा रहे हो, ठीक है, so that becomes cinnamaldehyde, that becomes benzaldehyde, वो बन जाता है बेंजाल्डिहाइड C6H5CH डबल बॉन्ड को, यहाँ पर C6H5 आ जाएगा, ठीक है, यहाँ पर भी C6H5CH डबल बॉन्ड और ये सारा स्ट्रक्चर सिमिलर रहेगा, हीट करने के बाद यहाँ पर भी C6H5CH डबल बॉन्ड CHCOOH आ जाएगा, दैट विल बी सिनेमिक एसिड, वो क्या रहेगा सिनेमिक एसिड, सिनेमिक एसिड इट इज फाउंड इन सिनेमोन, सिनेमोन यानी काय को बोलते हैं सिनेमोन, यस, व्हाट इज सिनेमोन,
फर्स्ट ईयर के अंदर में देखते हैं अपन ऑर्गेनिक एसिड जो होता है उसका एनालिसिस करते हैं, उसको स्मेल देखते हैं, वहाँ पर आता है सिनेमोन लाइक ओडर, ओडर मीन्स स्मेल, सिनेमोन लाइक, यस, सिनेमोन मीन्स दालचीनी, जो बिरयानी में गरम मसाले के अंदर हम डालते हैं उसका स्मेल भी सिमिलर होता है, सिनेमिक एसिड का स्मेल वैसे ही होता है, ठीक है। इस तरह से अगर आप एसिटल्डिहाइड यानी एसिटल्डिहाइड CH3CH हो, यहाँ पर C6CH5 ले रहे हैं तो आपको यहाँ पर C6CH5 मिलेगा, C6CH5CH यहाँ पर भी C6CH5 और ये C6CH5CH आ जाएंगे, तो उसका नाम रहेगा सिनेमिक एसिड, ठीक है। तो सिनेमिक एसिड, इफ यू आर इंटरेस्टेड इन प्रिपरेशन ऑफ सिनेमिक एसिड 10, व्हाट यू हैव टू डू, डाइएथिल मेलोनेट, इट इज कंडेंस्ड विद और रिएक्टेड भी लिखे तो जब मैं कंडेंस अगर लिख रहे दैट विल बी बेटर फॉर अंडरस्टैंडिंग, ठीक है। इट इज कंडेंस्ड विद व्हाट यू हियर कार्बोनिल कंपाउंड दे रहे हैं अपन, तो यहां पर क्या बोलेंगे अपन, बेंजाल्डिहाइड फॉलोड बाय हाइड्रोलिसिस एंड डीकार्बोक्सिलेशन, इट गिव्स यू कार्बोनिक एसिड, सॉरी सिनेमिक एसिड, ओके। नाउ सिंथेसिस ऑफ अल्फा अमाइनो एसिड्स, दिस इज कार्बोक्सिलिक एसिड, ठीक है, दिस इज द स्ट्रक्चर ऑफ कार्बोक्सिलिक एसिड एंड दैट कार्बोक्सिलिक एसिड दिस कार्बन एटम इज अल्फा कार्बन एटम, दिस इज बीटा, सो अल्फा अमाइनो एसिड, दिस इज एसिड मीन्स कार्बोक्सिलिक एसिड एंड अमाइनो ग्रुप इट इज प्रेजेंट इन अल्फा पोजिशन, देयरफॉर इट इज कॉल्ड एज ग्लाइसिन, इट इज ऑल्सो कॉल्ड एज अल्फा अमाइनो, जनरल नेम उसका अल्फा अमाइनो एसिड होगा, ठीक। ये तैयार करना है, पहले स्टेप तो सिमिलर रहेंगे, द फर्स्ट स्टेप डाइएथिल मेलोनेट, इट इज रिएक्टेड विद सोडियम एथॉक्साइड टू डू सोडियम सॉल्ट, ठीक है। सोडियम सॉल्ट इज फर्दर रिएक्टेड विद मेथिल आयोडाइड, व्हाट विल हैपन, दिस मेथिल ग्रुप विल अटैक हियर, ठीक है, ये यहाँ पर अटैच हो जाएगा, यहाँ पर दिख रहा है तो CH3CHCOH2, ठीक है। नो इसके आगे एक स्टेप हम बढ़ाने जा रहे हैं, एक स्टेप इसके अंदर में नहीं आ रही, नए स्टेप के अंदर में क्या आ रही है कि यहाँ पर वी आर डूइंग हियर ब्रोमिनेशन, हियर ये कंपाउंड जो कुछ हासिल हो रहा है इसका हम ब्रोमिनेशन कर रहे हैं, तो ब्रोमिनेशन के अंदर में क्या होगा, अल्फा कार्बन एटम के ऊपर ब्रोमिनेशन होगा, दैट इज कॉल्ड एज हिल कोलार्ड झेलेंस्की रिएक्शन, HVZ रिएक्शन, फर्स्ट ईयर सेकंड ईयर के अंदर में एल्डिहाइड्स एंड कीटोन्स के अंदर में कार्बोक्सिलिक एसिड नहीं हो आया आप लोगों, HVZ रिएक्शन, हिल कोलार्ड झेलेंस्की रिएक्शन, अगर आपको याद है तो बहुत अच्छी बात है, अगर याद नहीं है तो इट डजंट मैटर मच, रिएक्शन क्या हो रही है ये इससे आपको आपको मतलब है उसकी डिटेल में इसमें याद रखना जरूरी है, चलते चलते बताना जरूरी है, मैं आपको बता रहा हूँ, Br2 + फॉस्फरस यहाँ पर यूज होगा, फॉस्फरस ये कुछ लोग Pb3 भी यूज करते हैं, फिर फॉस्फरस या Pb3, ठीक है। इसका मकसद क्या है, अल्फा कार्बन के ऊपर ब्रोमिनेशन करना, ये सब क्या करता है तो अल्फा कार्बोनेशन के ऊपर ब्रोमिनेशन करता है, ठीक है। ये अल्फा कार्बन आइटम हमारा, अल्फा कार्बन आइटम का इसमें ब्रोमिनेशन कर दिया, ये H और इसमें का एक बचा हुआ Br दैट इज -6 Br, ठीक है। नेक्स्ट स्टेप में हम क्या करेंगे, हाइड्रोलिसिस करेंगे, ठीक है। हाइड्रोलिसिस के अंदर में क्या होगा, ये COH, ये COH यहाँ पर फॉर्म हो जाएंगे, ठीक है। हीट करने के बाद डीकार्बोक्सिलेशन, COH बाकी रह जाएंगे, COH बाकी रहे, ठीक है। लास्ट स्टेप इज अमाइनेशन, अमोनिया ऐड कर रहे हैं इसको, ठीक है। अमोनिया ऐड करने के बाद ये Br रिप्लेस हो जाएगा, ठीक है। Br रिप्लेस होके उसकी जगह पर ये NH2 और बचा क्या इसमें, एक एच और ये Br प्लस HBr, इस तरह से ग्लाइसिन का फॉर्मेशन, ठीक है। इसमें फिनिल एलानाइन भी और भी बहुत सारे अमाइनो एसिड्स हो सकते हैं, अलग अलग अमाइनो एसिड का स्ट्रक्चर लेकर यहाँ पर चेंज आ जाएंगे। ये मेथिल आयोडाइड की जगह अब आइसोप्रोपिल ब्रोमाइड, आइसोप्रोमेट आयोडाइड वगैरह यूज कर रहे हो तो ये पार्ट, ये स्ट्रक्चर तो इतना कॉमन रहेगा दूसरे अमाइनो एसिड के अंदर भी, जब सब अल्फा अमाइनो एसिड ही रहेंगे तो ये स्ट्रक्चर चेंज रहेगा, यहाँ पर हम चेंज कर सकते हैं, ठीक है। यहाँ पर आपको चेंज करना है तो उसके लिए क्या करना पड़ेगा, मेथिल आयोडाइड को चेंज करना पड़ेगा,
मिथिल आयोडाइड को अगर आप चेंज कर रहे हैं, मिथिल आयोडाइड की जगह आइसोप्रोपिल आयोडाइड यूज कर रहे हो, तो आइसोप्रोपिल आयोडाइड आइसोप्रोपिल ग्रुप यहाँ से पूरा अटैच हो जाएंगे, ठीक है, और वो सूरत के अंदर में ख्याल से डायटीन वगैरह फेनिल एलेनाइन उसका अमाइनो एसिड का नाम है, इस किस्म का अमाइनो एसिड उसके अंदर में तैयार हो गया, ठीक है, समझ रहा है आपको। यहाँ पर अपन क्या कर रहे हैं, इसकी जगह पर मिथिल आयोडाइड की जगह पर आइसोप्रोपिल आयोडाइड यूज कर रहे हैं, तो आइसोप्रोपिल ग्रुप यहाँ पर अटैच हो रहे हैं, आइसोप्रोपिल ग्रुप अटैच होके ये सब आइसोप्रोपिल ग्रुप यहाँ पर चलते रहेंगे, यहाँ पर आइसोप्रोपिल ग्रुप और दूसरा अमाइनो एसिड आपको मिल जाएंगे, ठीक है। इस तरह से एक एक रिएक्शन थोड़ी सी हार्ड मालूम पड़ रही है, लेकिन अगर हम उसका क्या हो रहा है ये देखकर चलेंगे तो आपके लिए समझना आसान है। बस एक स्टेप इसके अंदर हम ऐड करने जा रहे हैं, ये स्टेप, पहली स्टेप तो ये सोडियम सॉल्ट का फॉर्मेशन, ठीक है, सोडियम सॉल्ट का फॉर्मेशन के बाद मिथिल आयोडाइड के साथ रिएक्शन अल्काइलेशन हो रहा है, ठीक है, ब्रोमिनेशन अल्फा ब्रोमिनेशन अल्फा पोजिशन के ऊपर ब्रोमिनेशन, उसके बाद ये हाइड्रोलिसिस के बाद डिकार्बोक्सिलेशन बाय मींस ऑफ हीट, और हीट के बाद लास्ट स्टेप में अमाइनेशन है, ये बीआर को रिप्लेस करके यहाँ पर एनएच थ्री अटैच हो जाएगा, ग्लाइसिन इस तरह से फॉर्म हो जाएगा, ठीक है। इतना डिस्क्राइब करने की जरूरत, आप एक एक स्टेप के ऊपर अगर इस यहाँ पर जिस तरह से लिखा है इस तरह से आप लिख रहे हो दैट विल बी सफिशिएंट। अगर आपको एक एक जुमला लिखना है तो आप लिख भी सकते हैं जुमला, जैसे सोडियो साल्ट इट इज रिएक्टेड मिथिल आयोडाइड टू फॉर्म, इसको आप नाम भी दे सकते हैं ए बी सी डी टू फॉर्म कंपाउंड ए, उसके बाद ये कंपाउंड का ब्रोमिनेशन कर रहे हो तो ये बी मिल रहा है आपको, इसका ये कर रहे हैं हाइड्रोलिसिस कर रहे हो तो डाइकार्बोक्सिलिक एसिड सी कर सकते हैं, इसको आगे अमाइनेशन के लिए यहाँ पर डी कर सकते हैं, इस तरह से आप बता सकते हैं कौन कौन से कंपाउंड आपको मिल जाएगा। सिंथेसिस ऑफ बारबिट्यूरिक एसिड, इससे पहले बारबिट्यूरिक एसिड क्या चीज है ये देख लेते हैं, दिस बारबिट्यूरेट्स आर डेरिवेटिव्स ऑफ बारबिट्यूरिक एसिड, बारबिट्यूरिक एसिड के ये डेरिवेटिव्स है, इनका इस्तेमाल क्या है, दे आर यूज एज हिप्नोटिक्स सिडेटिव्स एंड एंटी कॉन्वल्सेशन प्रिवेंट करने के लिए इनका इस्तेमाल होता है, दे आर कॉल्ड एज एंटी कॉन्वल्सेंट्स एंड एनेस्थेटिक्स, ठीक है, ये दिया है नीचे क्या क्या है, तो हिप्नोटिक्स यानी अगली स्लाइड के अंदर दिया है मैंने क्या क्या, ठीक है, लेकिन आज के दौर के अंदर भी इनका यूज बहुत कम है या नहीं के बराबर है, लेकिन इस्तेमाल है, लेकिन सिलेबस के अंदर में है इसलिए अपन उसको स्टडी कर रहे हैं, डिसएडवांटेजेस होने की वजह से, और ये पहले जो प्रिमिटिव स्टडी होती है उसके अंदर में क्या कुछ इस्तेमाल हमें समझ में आते हैं, ठीक है, बाद में कुछ डिसएडवांटेज हमारे सामने आ जाते हैं इसलिए हमको रिप्लेस कर देते हैं, ठीक है, ओके। बारबिट्यूरेट्स इनका इस्तेमाल क्या है, बारबिट्यूरिक एसिड और उसके डेरिवेटिव हिप्नोटिक्स के तौर पर नींद आने के लिए सेडेटिव्स एंटी कॉन्वल्सेंट्स वो भी आगे मैंने दिया हुआ है, हिप्नोटिक्स नींद आने के लिए, नींद आना और अच्छा मूड बनना ये दो काम है, इसका काम है क्वाइट करना पेशेंट, अगर कोई देख रहे हैं हम मेंटल डिसऑर्डर हो जाते हैं तो हद से ज़्यादा बाहर निकल चिल्लाना पुकारना शुरू कर देता है, उसको काम एंड क्वाइट करने के लिए और उसको नींद आ जाए ये दो काम हिप्नोटिक्स करेंगे, सेडेटिव और उसका मूड अच्छा बन जाए, दो तीन काम रहेगा हिप्नोटिक्स के, सेडेटिव ये क्या करेंगे सिर्फ नींद लाएंगे, नींद आ जाए ये काम सेडेटिव करेगा, और एंटी कॉन्वल्सेंट्स यानी मिर्गी वगैरह का दौरा पड़ता है जिसके अंदर हाथ पैर टेढ़े हो जाते हैं, फेस चिल हो जाता है, आपने देखा होगा मिर्गी के दौरा काम करते करते अचानक लोगों को चक्कर आ जाते हैं, गिर जाते हैं, मुंह से फेस जाना शुरू हो जाता है, तो उसको हम मिर्गी बोलते हैं, इपिलेप्सी भी बोलते हैं उसको, तो दीज आर कॉल्ड एंटी कॉन्वल्सेंट्स प्रिवेंट करने के लिए
दौरा पड़ा है ऐसा, ये दौरा प्रिवेंट करने के लिए और एनेस्थेटिक्स यानी वो एरिया का सेंसेशन लॉस करने के लिए, बेहोश करने के लिए एनेस्थेटिक्स का इस्तेमाल किया जाता है। ऑल्दो दे आर मोस्ट फैमिलियर स्लीपिंग पिल्स, ये बारबिट्यूरिक एसिड का ज़्यादातर इस्तेमाल स्लीपिंग पिल्स कहते हैं, सोने की गोलियाँ, नींद आवर गोलियाँ ऐसे इस्तेमाल होता है। द डिफरेंट प्रॉपर्टीज ऑफ वेरियस बारबिट्यूरिक डिपेंड्स अपॉन द साइड ग्रुप्स अटैच टूगेदर, रिंग को कौन से साइड ग्रुप्स अटैच है इसके ऊपर अलग अलग इसके इस्तेमाल होते हैं, ठीक है। ये आपके सिलेबस का पार्ट नहीं है लेकिन अपने इसके अंदर में आ रहा है, आपको मालूम होना जरूरी है आपका स्टडी होने जा रहा है तो क्या क्या। तो सेडेटिव्स आर यूज टू इंड्यूस द माइल्ड स्टेट ऑफ CNS सेंट्रल नर्वस सिस्टम डिप्रेशन, एक्साइट हो गई सेंट्रल नर्वस, पेशेंट एक्साइट हो चुका है उसको काम करने के लिए सेंट्रल नर्वस सिस्टम को थोड़ा डिप्रेस करेंगे, कैरेक्टराइज बाय बोथ मेंटल एंड फिजिकल कामनेस, फिजिकली तौर पर भी हम उसको काम करेंगे, ठीक है, ठंडा कर देंगे, खामोश कर देंगे, मेंटली तौर पर दोनों तौर पर। हिप्नोटिक्स आर ड्रग्स टू इंड्यूस एंड मेंटेन स्लीप, ठीक है, उसका मूड अच्छा बनाने के लिए, उसको काम एंड क्वाइट करने के लिए और नींद आने के लिए, ठीक है, ये हिप्नोटिक्स का इस्तेमाल है। द सेम ड्रग्स आर यूज टू इंड्यूस बोथ सेडेशन एंड हिप्नोसिस, एक ही ड्रग का भी इस्तेमाल हो सकता है सेडेशन के लिए और हिप्नोसिस के लिए, ठीक है। हाउएवर द डोसेस फॉर सेडेशन इज लोअर, सिर्फ नींद आने के लिए थोड़ा सा कम लगेगा आपको, ये इतना डिटेल के अंदर में नहीं है लेकिन मैं सेडेटिव वगैरह बारबिट्यूरिक एसिड क्यों स्टडी करने जा रहे हैं ये आपको बताने जा रहा हूँ, ठीक है। ये स्ट्रक्चर बारबिट्यूरिक एसिड का, अलग अलग इसमें रिंग के अंदर में जैसे जैसे यहाँ पर क्या बोल रहे हैं अपन अलग अलग ग्रुप्स अटैच करते चले जाएंगे, वैसे वैसे बारबिट्यूरेट्स के अंदर में चेंज होता चला जाएगा, वैसे उसके प्रॉपर्टीज चेंज होते जाएंगे। फिजियोलॉजिकली एक्टिव कंपाउंड्स कहते हैं हम उसको, फिजियोलॉजी के अंदर में एक्टिविटी प्रोड्यूस करने के काम इनका होता है, ठीक है। तो ये जो रिंग है, रिंग के अंदर में जैसे जैसे सब्स्टिट्यूशन करते चले जाएंगे, सपोज यहाँ पर एच की जगह आपने कोई CH3 ग्रुप अटैच कर लिया तो अलग बारबिट्यूरेट बन गए, उसकी प्रॉपर्टीज ये बारबिट्यूरिक एसिड मेलोनिन यूरिया से अलग हो जाएंगे। और यहाँ पर आपने एक एथिल ग्रुप अटैच कर लिया फिर एक बार नया बारबिट्यूरेट आपको मिल गया, ठीक है, इस तरह से। तो सिंथेसिस ऑफ बारबिट्यूरिक एसिड, डाइएथिल मेलोनेट इट रिएक्ट्स विद यूरिया टू गिव बारबिट्यूरिक एसिड, जैसे पहले इसमें हमने लिखा है उसी तरह से जो डाइएथिल मेलोनेट है यूरियासिल के अंदर में हमने इसी टाइप का स्ट्रक्चर लिया है, ये यूरिया है, दिस इज द स्ट्रक्चर ऑफ यूरिया, ठीक है। यूरिया इज ट्रीटेड विद डाइएथिल मेलोनेट NH2 और बीच में सी डबल बॉन्ड O, इट इज रिएक्टेड विद यूरिया इन प्रेजेंस ऑफ सोडियम इथॉक्साइड, सोडियम इथॉक्साइड के प्रेजेंस के अंदर में रिएक्शन कर रहे हैं, क्या हो रहा है, देयर इज द रिमूवल ऑफ इथेनॉल, टू मॉलिक्यूल्स ऑफ इथेनॉल बीइंग रिमूव्ड हियर, वहां पर एक इथेनॉल और एक वाटर मॉलिक्यूल रिमूव हुआ था, यहाँ पर टू मॉलिक्यूल्स ऑफ इथेनॉल और रिमूव्ड हियर, ठीक है। CH2 CO CO, कहाँ है, CH2 CO CO, और ये स्ट्रेट लाइन बॉन्ड यहाँ पर NH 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 C डबल बॉन्ड। स्ट्रक्चर किस तरह से लिखना है इसके ऊपर थोड़ा कॉन्सेंट्रेट करो, तो इससे क्या होगा कि आपको एग्जाम के अंदर में स्ट्रक्चर बनाना आसान चले जाएंगे। इस तरह से अपन कंपाउंड लिखते वक्त किस तरह से स्ट्रक्चर बना रहे हैं, उसकी स्ट्रेटर्जी क्या है, तो ये अगर आप ध्यान में रखोगे ऐसा स्ट्रक्चर आपको मुश्किल देखेंगे, लेकिन इस तरह से अगर हम लिख रहे हैं सिमेट्रिक मैनर के अंदर में, सही अंदाज के अंदर में लिख रहे हैं, आपके लिए आसान चले जाएंगे, ठीक है। इस तरह से डाइएथिल मेलोनेट इट इज रिएक्टेड विद यूरिया टू गिव बारबिट्यूरिक एसिड, ठीक है। एक यहाँ पर रह गया, पहले क्या था स्ट्रक्चर, ये सक्सिनिक एसिड कराया गया है, डाइएसिड एसिड टू एसिडिक स्टर का आ गया, गलती से एसिड टू एसिडिक स्टर का आ गया, यहाँ पर उनको डाइएथिल मेलोनेट लेना, ठीक है। इसके अंदर यहाँ पर डाइएथिल मेलोनेट आपको लेना पड़ेगा, यहाँ पर ये CO2 CH5 ग्रुप आ जाएगा, यहाँ पर भी COO
C2H5 आ जाएगा, ठीक है, और फिर बाद में यहाँ पर एक क्लोरो ग्रुप अटैच हो जाएगा। ये क्या है, ये द रिएक्शन ऑफ सोडियम एथिल एसिड एसिटेट। तो यहाँ पर आपको डाइएथिल मैलोनेट, ऐसा रिपीट कर दूंगा मैं नेक्स्ट टाइम में, लेकिन आपको बता रहा हूँ एथिल एसिड टू एसिटेट की जगह पर यहाँ पर अपन डाइएथिल मैलोनेट लेंगे। तो यहाँ पर क्या होगा, COO C2H5 है, यहाँ पर भी एक COO C2H5 आ जाएगा, और ये क्या है एथिल क्लोरो एसिटेट, एथिल क्लोरो एसिटेट के साथ आप रिएक्शन करेंगे। तो यहाँ पर क्या हो रहा है, ये CH की जगह पर यहाँ पर CH2, ये यहाँ पर ये पूरा ग्रुप यहाँ पर अटैच हो रहा है सेंट्रल कार्बन आइटम के ऊपर, ठीक है, CH2COOH, तो सेंट्रल कार्बन के ऊपर पूरा ग्रुप यहाँ पर अटैच हो रहा है, ठीक है। अब इसका क्या कर रहे हैं, अपन हाइड्रोलिसिस कर रहे हैं, हाइड्रोलिसिस करने के बाद यहाँ से ब्रेक हो जाएगा, ठीक है, यहाँ से भी ब्रेक हो जाएंगे, ठीक है, ब्रेक होने के पर यहाँ पर आपको एसिटिक एसिड मिल रहा है, वहाँ पर आपको एसिटिक एसिड नहीं मिलेगा, ठीक है, वहाँ पर एसिटिक एसिड नहीं मिलेगा, हो सकता है टू मॉलिक्यूल्स ऑफ मिथेनॉल मिल जाए, C2H5 आएगा ये साइड में, C2H5 C=O आएगा, टू मॉलिक्यूल्स ऑफ मिथेनॉल के मॉलिक्यूल्स कम ज़्यादा हो जाएंगे, ठीक है, और ये बाकी का स्ट्रक्चर ऐसे ही रहेंगे, सबसिनिक एसिड ऐसे सेम रहेगा, ठीक है। सिर्फ आपको यहाँ पर रिप्लेस करना है, क्या करना है, सोडियम एथिल एसिटेट की जगह पर क्या लिखना है, डाइएथिल मैलोनेट, ठीक है, और बाकी ये सब किसी तरह से होंगे, एथिल क्लोरो एसिटेट फॉलोड बाय एसिड हाइड्रोलिसिस टू डू सबसिनिक एसिड। पहले रिएक्शन के अंदर हम क्या करेंगे, ये दोनों की सोडियम सॉल्ट तैयार हुआ, उसके बाद इसके साथ में क्लोरो एथिल एसिटेट के साथ में रिएक्शन करेंगे, ये ग्रुप सेंट्रल कार्बन के ऊपर अटैच हो रहे हैं, ये यहाँ पर सेंट्रल कार्बन के ऊपर अटैच हो रहे हैं, इसका हाइड्रोलिसिस कर रहे हैं, ठीक है, हाइड्रोलिसिस करने के बाद ये वाटर मॉलिक्यूल्स इस तरह से स्प्लिट हो जाएंगे, इथेनॉल ये सक्सिनिक एसिड आपको CH2COOH, ठीक है, और ये एच बचा हुआ यहाँ पर CH2COOH, ठीक है, C2H5OH यहाँ पर एक C2H5OH, ठीक है, ओके, इसके अंदर में और एक C2H5OH यहाँ पर आपको मिलेगा, ठीक है, और हो सकता है इसके साथ में कार्बन डाइऑक्साइड वगैरह भी फॉर्मेशन हो जाए, ये गलती से यहाँ पर भी एथिल एसिटेट का आया, ठीक, इफ यू हैव इंक्वायरी इन डिफिकल्टी में आस्क नाउ, हेलो, डू यू हैव एनी प्रॉब्लम, यस, 6 मिनट्स दे आर स्टिल रिमेनिंग, इफ यू आर इन ए डिफिकल्टी में आस्क, so let us stop at this stage and we'll meet in another meeting, probably in the next video.